क्या भालू भेज बनने जा रहा है? क्या बात कर रहे हैं? नेचर दे रहा है वार्निंग भाई। अगर भालू भेज बनने लगे ना तो समझ लो मामला सीरियस है। जैसे ब्राउन बियर और अमेरिकन ब्लैक बियर पहले मछली और जानवर खाते थे, लेकिन अब उनकी डाइट में फल, घास और बेरीज बढ़ती जा रही है। रीजन सिंपल है भाई, क्योंकि क्लाइमेट चेंज से मछलियाँ कम हो रही है, जंगल कट रहे हैं और इंसानों का कचरा इजी फूड बन गया है। मतलब भालू ने नॉनवेज छोड़ा शौक से नहीं, मजबूरी में। और जब जंगल का खतरनाक खिलाड़ी ही डाइट चेंज कर दे तो समझ जाओ नेचर बोल रहा है अभी तुम भी संभल जाओ।